एक दिन राजा ने देखा कि एक छोटा गाजर का पौधा धूप के कारण मुरझा रहा था और लगभग सूखने वाला था। पौधा बहुत उदास था, मानो वह सोने जा रहा हो। राजा जानता था कि पौधे को पानी की जरूरत है। हालांकि शेर आमतौर पर पानी नहीं लाते। राजा पास की नदी तक गया और अपने मुंह में थोड़ा पानी भरकर लाया। उसने धीरे से पानी गाजर के पौधे की जड़ों में डाल दिया। ठंडा पानी मिलते ही पौधा तुरंत तरोताजा हो गया और खुशी से खड़ा हो गया। पौधे ने शेर को धन्यवाद दिया। राजा ने मुस्कुरा